तो भाई जैसे कि आप सभी जानते हैं कि आज के ज़माने में सभी बंदों को बाइक पसंद है, और बाइक जितना पसंद है उससे भी ज़्यादा उसका एग्जॉस्ट पसंद है। क्योंकि आजकल यूट्यूब पे बहुत ज़्यादा ट्रेंड चल रहा है रिएक्शन वीडियो लेने का। इस कारण से सभी बंदे अपने बाइक में बहुत सारे एग्जॉस्ट लगा देते जैसे एकरा पोविक एससी प्रोजेक्ट। लेकिन ये जो बाइक अपने पास है टीवीएस राइडर, इसका भी एग्जॉस्ट बहुत ही अच्छा है। तो आज हम आपको इसका एग्जॉस्ट नोट सुनाने वाले हैं कि बहुत ही रिफाइंड है। तो चलिए बिना किसी देरी को वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। ये अपना चाबी इधर करते हैं और यहाँ पे अपना बाइक स्टार्ट हो गया। और देखिए आपको एग्जॉस्ट सुनाते हैं। भाई थोड़ा बाइक गंदा है, थोड़ा सा मैनेज कर लीजिएगा। अभी इसको आपका साउंड सुनाते हैं। भाई वीडियो को यहीं रखते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। क्योंकि भाई वीडियो बनाने में अपना टाइम भी बर्बाद होता है और तेल का भी खर्चा होता है। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और चलिए यहाँ से निकलते हैं अपने घर।